बहुत टाइम बाद लेग ट्रेन करके गलती कर दिया शायद। डे 2 ऑफ माय न्यू जिम। अपर बॉडी ट्रेन हो चुका है, आज लोअर बॉडी ट्रेन करनी है। काफ़ी टाइम बाद प्रॉपरली लेग ट्रेन किया, इसलिए ज़्यादा वॉल्यूम नहीं रखा। वर्कआउट सिंपल था, बट लेग में पेन फील हो रहा था। अब तो वर्कआउट ख़त्म हुआ है, कल सुबह रियलिटी पता चलेगा। डे 2 डन, स्लोली बट कॉन्सिस्टेंटली।